नमस्कार, मेरा नाम नीरज है। आप दी ललन टॉप देख रहे हैं। कुछ महीने पहले यूपी की उन्नाव जेल में कुछ कैदियों के बंदूक लहराते हुए एक वीडियो वायरल हुआ था। वीडियो पुराना है, लेकिन इस मामले में 26 जून को एक बड़ी कार्रवाई हुई। उन्नाव जेल अधीक्षक AK सिंह की रिपोर्ट पर 4 जेल कर्मियों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई के आदेश दिए गए। जिन पर कार्रवाई हो रही है उनमें 2 हेड वार्डर हैं और 2 जेल वार्डर हैं। AK सिंह की गोपनीय रिपोर्ट DGP को भेजे जाने के बाद लग रहा है कि चारों जेल कर्मी बर्खास्त होंगे। क्या है इस वीडियो में, यह समझने की कोशिश करते हैं। वीडियो में हथियार लहराते दिख रहे दोनों कैदी रायबरेली के नामी बदमाश थे। वीडियो में दोनों अपनी गुणगाथा खुद गा रहे हैं। पहला कैदी मेरठ का रहने वाला अमरीश सिंह है। यह हत्या और लूट के मुकदमे में उम्र कैद की सजा काट रहा है। वीडियो में दिख रहा दूसरा शख्स है रायबरेली के हसनपुर बछरावा का रहने वाला गौरव प्रताप सिंह उर्फ अंकुर सिंह। उस पर लखनऊ में दर्ज हत्या का मुकदमा चल रहा है। इन कैदियों को मेरठ जेल से उन्नाव जेल शिफ्ट किया गया था। गौरव सिंह 31 मार्च 2017 और अमरीश सिंह 11 फरवरी 2017 से उन्नाव जेल में हैं। वीडियो के बारे में जेल अधीक्षक का कुछ और ही कहना है। जेल अधीक्षक AK सिंह ने दावा किया है कि यह असली कट्टा नहीं था, यह धोखा देने के लिए मिट्टी का बनाया गया कट्टा था। इसकी नली प्लास्टिक की बनी थी। वार्डर का दावा है कि वीडियो के सामने आने के बाद आरोपियों से इसी तरह की नकल बनवाई गई थी, जो दिखने में दोनों एक जैसी लग रही थी। कट्टे के साथ साथ पार्टी भी हो रही थी, लेकिन उन्नाव जेल में कट्टा लहराने के अलावा एक और वीडियो वायरल हुआ है। वीडियो में कैदी दारू पार्टी करते दिख रहे हैं, बढ़िया खाना रखा है और साथ में पैग बनाने की बात हो रही है। जेल अधीक्षक ने इस बात का भी खंडन किया है, यानी सीधे सीधे शब्दों में उन्नाव जेल अधीक्षक ने इन सवालों को निराधार बता दिया। लेकिन एक सवाल और था जिसे AK सिंह खारिज नहीं कर पाए। सवाल था कि वीडियो बनाने के लिए कैदियों के पास मोबाइल फोन कहां से आया। 4 जेल कर्मी मिले हुए थे। इस जांच में कुछ आगे बात आई। जेल में फोन से वीडियो बन जाए, कट्टा चलाने की नौटंकी हो जाए, सट्टे फूके जाए या दावत उड़ाई जाए तो जेल व्यवस्था पर सवाल तो उठेंगे ही। ऐसा होना ही था जब कर्मचारियों की वफादारी कानून की बजाय अपराधियों से हो जाए। उन्नाव जेल में तैनात हेड वार्डर माता प्रसाद और हेमराज के साथ साथ जेल वार्डर सलीम और अवधेश साहू पर कैदियों की मदद करने का आरोप है। इनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं। इन्हीं 4 जेल कर्मियों की मिली भगत से बदमाशों ने हथियार लहराते वीडियो बनाया और उसे वायरल किया था। अब अगर आरोप सही पाए गए तो इन कर्मचारियों की नौकरी जाएगी ही, कानूनी कार्रवाई होगी सो अलग। मामला सामने आने के बाद 26 जून की शाम DC देवेंद्र कुमार पांडे, SP माधव प्रसाद वर्मा, ADM राकेश कुमार सिंह, ASP विनोद कुमार पांडे, CO सिटी उमेश चंद्र त्यागी समेत आधा दर्जन अधिकारी जिला जेल पहुंचे। इस मामले में इन 4 जेल कर्मियों के अलावा बाकियों की भूमिका पर भी सवाल उठ रहे हैं। आला अधिकारियों ने उन पर भी जांच के आदेश दिए हैं। तो निकला ये कि जो वीडियो असली बताकर वायरल किया गया, जिसमें कट्टे लहराते हुए बदमाश दिखे, वो कट्टे यानी हथियार तो असली नहीं थे, लेकिन फिर भी सवाल बने कि इस तरह की पार्टी कैसे हो सकती है और मोबाइल से वीडियो शूट कैसे हो सकता है और फिर उसे वायरल कैसे किया जा सकता है। यूपी की कानून व्यवस्था हमेशा से सवालों के घेरे में। सरकारें इसको दुरुस्त करने का दावा जरूर करती हैं, लेकिन आए दिन इसके लूप होल्स जनता के सामने आ ही जाते हैं। इस वीडियो को हमारे साथी रजत ने दी ललन टॉप के लिए लिखा था। मेरा नाम नीरज है। ये वीडियो यहीं तक। इस वीडियो को शूट करने के दौरान कैमरे के पीछे मेरे साथ में रूहानी थे। शुक्रिया।